प्रणाम। हम बिहार के छोटे से गांव से हैं। मास्क पहनने का कुछ खास शौक तो है नहीं, पर मास्क पहने बिना हमको सांस लिया नहीं जाता है और मास्क पहन ले तो हमको घुटन होती है। गांव की प्रकृति के बीच पले बड़े, अब सोचे नहीं थे कि कभी प्रदूषण के बीच यहाँ शहर में रहना पड़ेगा। गांव की प्रकृति को छोड़कर शहर आए हैं पढ़ाई के लिए, पर स्वस्थ रहेंगे तब ना पढ़ाई करेंगे। गाँव में पढ़ाई नहीं है और यहाँ है कि स्वास्थ्य नहीं है। चलिए जो भी हो, आप लोग साथ रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोग का साथ मेरे साथ हमेशा तक रहे। धन्यवाद।